हैना जिन से माफी मांगने लगती है कि इन दिनों मैंने तुम्हें बहुत तंग किया, तुम्हारे पीछे ही पड़ी रही, उसके लिए आई एम सो सॉरी। जिन कहता है अच्छा तो फिर अभी तुम मेरे पीछे नहीं पड़ी रहोगी, मुझे छोड़ दोगी क्योंकि तुम्हारा कर्ज अभी टूट गया है। हैना कहती है नहीं, बिल्कुल भी नहीं, मैं तो ग्लू की तरह तुम्हारे साथ चिपकी रहूंगी, तुम्हें कहीं जाने नहीं दूंगी। ये बात जिनको बहुत अच्छा लगता है। वो हैना से कहता है कि तुम मुझे बहुत पसंद हो। हैना कहती है अभी जो हमने किस किया फिर से एक बार कर सकते हैं, नॉर्मल लोगों की तरह फीलिंग्स के साथ। जिन किस करने आगे बढ़ता है लेकिन फिर वो हैना से पूछता है अगर मैं तुम्हें किस करूंगा तो तुम फिर से डॉग नहीं बन जाओगी। हैना कहती है नहीं, जिसके साथ किस करके ऑलरेडी कर्ज टूट गया है उसे मैं हजारों बार भी किस कर सकती हूँ। फिर वो दोनों किस करने लगते हैं और इसी के साथ एपिसोड 8 एंड हो जाता है।